अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू एमएस कंप्यूटर। एमएस कंप्यूटर हम आपको खुशामदीद कहते हैं। आप देख सकते हैं बहुत ही एस्थेटिकली प्लीजिंग बिल्ड बनी हुई है। आजकल जैसे देखते हैं कि ट्रेंड चल रहा है वाइट बिल्ड थीम का, बहुत ज़्यादा ट्रेंड इन है, तो उसी को देखते हैं और उसी को जो है ना हमने अंडर कंसिडरेशन रख के एक बिल्ड रेडी की है। क्लाइंट भी हमारे साथ मौजूद हैं। इन्होंने जनाब बड़ा शौक था इनको कि मैं एक अच्छी सी बिल्ड रेडी करूं, काफ़ी दिनों से इनके साथ जो है ना हमारा रब्ता था, तो आज अल्हम्दुलिल्लाह इनकी बिल्ड पूरी की है हमने। तो आप देख सकते हैं इसके अंदर बहुत सी अच्छी अच्छी हमने चीज़ें लगाई हैं। तो सबसे पहले हम केस ही की बात कर लेते हैं। केस हमने इसके अंदर थंडर का यूज़ किया है, जिसके अंदर आप देख रहे हैं यहाँ पे फ्रंट पे टेम्पर, साइड पे टेम्पर ग्लास है। ये एक बहुत ही खूबसूरत केस है। ठीक है जी, इसके अंदर हमने आप देख सकते हैं, एक सेकेंड, तीन यहाँ पे आरजीबी फैन है, एक बैक पे आरजीबी फैन और 360 का लिक्विड कूलर ऊपर इसके लगाया हुआ है और बहुत ही खूबसूरत ही एक बिल्ड और यहाँ भी आरजीबी स्ट्रिप यहाँ पे इसके चल रही है, एज यू कैन सी। ठीक है, बहुत ही बेहतरीन लेवल का केस है ये। तो इसके अंदर आप काफ़ी इसके अंदर रूम है फॉर मैक्सिमम बड़े से बड़ा ग्राफिक्स कार्ड इसके अंदर आप लगा सकते हैं। बहुत टॉप ऑफ लाएंगे विद 4 फैंस। ये 30,000 रुपीज़ की बिल की गई है, 30,000 वाइट कलर के अंदर 30,000 में बिल्ड की गई है। उसके बाद हम बाकी चीज़ों पे आते हैं। इसके अंदर उन्होंने बॉक्स पैक i7 12700 प्रोसेसर लगाया है। मदरबोर्ड उन्होंने Z690A प्राइम, ये न्यू मदरबोर्ड हमने इसके अंदर लगाया है। ठीक है जनाब, और रैम के लिए हमने कॉर्सर के 6400 mAh 8GB प्रो यूज़ की है। ये 6400 mAh की 32GB किट है, 16 की इसके अंदर 2 रैम्स इस्तेमाल की गई हैं। और ये जनाब डार्क फ्लैश का कूलर है, प्रोसेसर को ठंडा रखने के 360 का लिक्विड कूलर डार्क फ्लैश का हमने इसके अंदर इस्तेमाल किया। DC 360 इसका मॉडल है, रेडियन DC 360, बहुत बेहतरीन कूलर। इसको आप बाद में अपग्रेड भी कर, i9 पे भी अपग्रेड करेंगे तो जनाब यही कूलर इस्तेमाल उससे हो जाएगा। 13 जनरेशन के लिए भी यही कूलर इस्तेमाल हो जाएगा। बहुत अच्छा बजट कूलर है और कॉम्प्रोमाइज़ क्योंकि कहीं पे भी नहीं किया गया। तो एंटेक की 850 वाट की नियो इको पावर सप्लाई फुल मॉड्यूलर गोल्ड रेटिंग है पावर सप्लाई हमने यूज़ की गई है जनाब। ये भी वाइट कलर के अंदर ही है। वैसे इसके अंदर पावर सप्लाई आपको नजर है क्योंकि इस केसिंग के अंदर जो पीछे वाला सेगमेंट है जहाँ के पावर सप्लाई लगी होती है और वायर मैनेजमेंट भी वहीं पे होती है। बेहतरीन लेवल की वायर मैनेजमेंट है, देख सकते हैं। बहुत क्लीन, बिल्कुल स्लीक सी क्लीन सी बिल्ड रेडी की गई है। ठीक है जनाब, और ग्राफिक्स कार्ड, मेरे हिसाब से ग्राफिक कार्ड सबसे ज़्यादा अहम चीज़ है। आपके ख्याल से कौन सी चीज़ आप कमेंट में जरूर दें। ग्राफिक्स कार्ड RTX 3070 पैलेट का गेम रॉक एडिशन यूज़ किया गया है। गेम रॉक बहुत पैलेट के अंदर सबसे ज़्यादा प्रीमियम लेवल का कार्ड होता है, वो यूज़ किया। 10/10 कंडीशन के अंदर था तो वो यूज़ किया गया है। तो इसके अंदर 1 TB की हार्ड डिस्क भी यूज़ की गई है और स्टोरेज हार्ड डिस्क के साथ साथ जो 1 TB की WD की NVMe भी यूज़ की गई है। सारी की सारी चीज़ें, ऑलमोस्ट सारी चीज़ें न्यू ही है। ग्राफिक्स कार्ड इसका ही सिर्फ यूज है और हार्ड डिस्क है 1 TB की, वो बस यूज़, 2 चीज़ें इसके हम यूज़, बाकी तमाम चीज़ें हमने न्यू ही इसमें यूज़ की। ये तकरीबन 4,12,000 अंडर 420K ये पूरी बिल्ड रेडी की गई है। तो जनाब अगर आपको इसी तरह की बिल्ड रेडी करवानी है तो आप MS कंप्यूटर पे हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, फिजिकली विजिट कर सकते हैं। मैं एड्रेस आपको बता देता हूँ। MS कंप्यूटर एड्रेस है शॉप MS कंप्यूटर शॉप नंबर 33 3rd फ्लोर ऑफ ईस्ट सेंट्रल। और मेरे से भी व्हाट्सएप पे भी कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर कोई आप हमसे किसी चीज़ के बारे में डिटेल मालूम करना चाहते हैं तो आप हमसे मालूम कर सकते हैं। ठीक है, फिजिकली विजिट कर किसी और शहर से हैं तो हम आपको ऑल ओवर पाकिस्तान, आज भी हम एक बिल्ड भी शिप करने वाले हैं, तो इंशाल्लाह ताला वो भी आपको उसके बारे में बताते हैं। आज हमने वो भी शिप करनी है, तो ऑल ओवर पाकिस्तान हम शिपिंग भी करते हैं। मेरा और मेरे कॉलीग का नंबर आपको मिल जाएगा, व्हाट्सअप नंबर मिल जाएगा। आप हमें SMS कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं, जिस तरह भी आप रब्ता करना चाहें कर, या फिजिकली भी विजिट कर सकते हैं, इज़ अप टू यू। ठीक है, तो इंशाल्लाह ताला इसी की अच्छी वीडियोज़ हम आपके लिए लेते आएंगे। और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, आपको ही फ़ायदा है। ठीक है, उस पर कमेंट करें, लाइक करें। तो डिस्काउंट भी हमने इनको भी डिस्काउंट दिया, इनसे पूछ सकते हैं, हमने इसको भी डिस्काउंट दिया भाई को। तो आपने अगर डिस्काउंट लेना है तो आपने चैनल को सब्सक्राइब करना है और और इसके अलावा और हमने अपने वीडियो को लाइक भी करना है, कमेंट भी करना है। ठीक है, बेल आइकन को जरूर क्लिक करना है। आपको अपडेटेड वीडियोस हमारी इंशाल्लाह मिलती रहेंगी। तब तक अब इंशाल्लाह अब आपसे हम इसी तरह की एक्साइटिंग से बिल्ड के साथ हम दोबारा आपके लिए हाजिर होते हैं। अनटिल द नेक्स्ट टाइम, अल्लाह हाफिज़।